हमारा तो कुछ दिखाते ही नहीं, हमारी औरतें भी आती हैं, बिल्कुल हमारे बच्चे भी आते हैं, रोते हैं भैया, गवर्नमेंट क्या कर रही है, खाने को देते हम। दोस्तों तुसी देख रहे हो कि पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पूरा भारत दे जिहड़े किसान आ वो एकजुट होए हुए है। हुण किसानां ने जिहड़ा हैगा इन्हां जिहड़ियां सड़कां जिहड़े हुण किलियां दे विच तब्दील हो गए आ उन्हां दे उपर जिहड़ा हैगा आपदा जिहड़ियां फसलां भी बीज लईआं। ते आह जिहड़ा तुसी देख रहे हो हरियाणा लिखिया होया, हरियाणा दे किसानां द्वारा बड़ा ही सोहणा तरीके नाल उन्हां ने जिहड़ा हैगा, जे तुसी दसां जावां तां असल दे विच इह जिहड़ियां खाली होईआं प्लास्टिक दीआं बोतलां ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੇਸਟੇਜ ਸੀਗੀਆਂ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਅੱਗੇ ਰੌਕ ਗਾਰਡਨ ਬਣਿਆ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆਪਦੀ ਕਾਰਾਗਰੀ ਦਿਖਾਈ ਹੈ, ਉਹ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਜੇ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬੋਤਲਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਾਰਕ ਬਣਾਏ ਹੋਏ ਆ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੁਆਰਾ, ਉਹ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਪਿਆਜ਼ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹੀਏ ਗੰਢੇ, ਉਹ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਜੇਕਰ ਹੋਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਫਸਲਾਂ ਉਹ ਬੀਜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਟਮਾਟਰ ਲਾਏ ਹੋਏ ਆ ਵਿੱਚ, ਸੰਤਰੇ ਸੁੰਤਰਿਆਂ ਦੇ ਬਾਗ ਹੈ। ਸੋ ਮੈਂ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਵੀ ਕਰਦਾ, ਉਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਰਾਗਰੀ ਦਿਖਾ ਦਿਆਂ ਸਾਰੀ ਸਾਰੀ। ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਸਰਕਾਰ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਤਾਂ ਜੀ ਦੇਸ਼ ਧਰੋਈ ਹੈ, ਇਹ ਤਾਂ ਆਹ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਜੈ ਜਵਾਨ ਇੰਡੀਆ, ਉਹ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਨੋ ਫਾਰਮਰ ਨੋ ਫੂਡ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਲਿਖ ਕੇ ਜੈ ਜਵਾਨ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਧਰਲੇ ਪਾਸੇ ਜੈ ਕਿਸਾਨ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਆਪਾਂ ਕਹੀਏ ਸ਼੍ਰੀ ਲਾਲ ਬਹਾਦਰ ਸ਼ਾਸਤਰੀ ਦੁਆਰਾ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਨਾਰਾ, ਅਤੇ ਉਸ ਨਾਰੇ ਉੱਪਰ ਜਿਹੜਾ ਲਗਾਤਾਰ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗਾ ਕਿਸਾਨ ਹੈ ਉਹ ਪਹਿਰਾ ਦੇ ਰਹੇ ਹੈ। ਇਹ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਹੁਣ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ, ਇਹ ਹਰਿਆਣਾ ਤੋਂ ਕਿਸਾਨ ਆਏ ਹੋਏ ਆ, ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੁਆਰਾ ਇਹ ਪਾਰਕ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਯੂਨੀਅਨ ਦੇ ਝੰਡੇ 'ਤੇ, ਉੱਥੋਂ ਬਿਨਾਂ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਮਾਣ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਧਵਜ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਤਿਰੰਗਾ ਉਹ ਵੀ ਲਹਿਰਾਇਆ ਹੋਇਆ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਵਰਗਾਂ ਦੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਫੋਟੋਆਂ, ਅਤੇ ਉਹ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਹ ਇੱਕ ਪਾਰਕ ਆ, ਮੈਂ ਹਰ ਇੱਕ ਪਾਰਕ ਦੀ ਸਟੋਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਵਰ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੂੰਗਾ। ਸੋ ਇਸ ਵਕਤ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਟਿੱਕਰੀ ਬਾਰਡਰ 'ਤੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਲਗਭਗ ਇਹ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਆਗੂ ਨੇ ਜਾਂ ਆਪਾਂ ਕਹੇ ਕਿਸਾਨ ਆ ਉਹ ਆਏ ਹੋਏ। ਦੇਖੋ ਮੂਲੀਆਂ ਬੀਜਤੀਆਂ, ਆਹ ਕੀ ਬੀਜਿਆ ਜੀ? ਇਹ ਫੁੱਲ ਹੈ, ਅਤੇ ਆਹ ਟਮਾਟਰ, ਆਹ ਮਿਰਚਾਂ, ਆਹ ਮਿਰਚਾਂ ਲਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਅਤੇ ਉੱਧਰ ਉਹ ਟਮਾਟਰ ਬਤਾਊ, ਅਤੇ ਪਾਲਕ, ਅਤੇ ਗੰਢੇ, ਹਾਂ ਗੰਢੇ, ਪਿਆਜ਼, ਅਤੇ ਗੇਂਦਾ ਗੁੰਦਾ ਕਿੰਨੋ ਕਿੰਨੋ। ਮਤਲਬ ਕਿਸਾਨ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਜਾਂਦਾ, ਕਿਸਾਨ ਨੂੰ ਧਰਤੀ ਮਾਤਾ ਵਰ ਦਿੰਦੀ ਆ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਕਿਸਾਨ ਜਿਹੜਾ ਆਪਦੀ ਖੇਤੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦਾ, ਅਤੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਰਮੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੂਲੀਆਂ ਖਾਇਆ ਕਰਾਂਗੇ। ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਮੈਂ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੀ ਵਿਊ ਆ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਦਾ। ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਮੈਂ ਹਰਿਆਣਾ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨਾਲ ਖੜ੍ਹਾ, ਹਰਿਆਣਾ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨੇ, ਨਮਸਤੇ ਜੀ, ਰਾਮ ਰਾਮ ਜੀ, ਰਾਮ ਰਾਮ ਜੀ। ਆਪਕਾ ਨਾਮ ਕੀ ਹੈ ਸਰ? ਸਰਦਾਨੰਦ। ਸਰਦਾਨੰਦ ਜੀ, ਕੈਸਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹਰਿਆਣਾ ਮੈਂ ਅੰਦੋਲਨ? ਅੰਦੋਲਨ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸਭ, ਲੇਕਿਨ ਜੋ ਮੀਡੀਆ ਉਹ ਤਾਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਵਾਪਸ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ। ਕੋ ਯਹੀ ਤਾਂ ਇੱਕ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ, ਹਮਾਰਾ ਤਾਂ ਕੁਝ ਦਿਖਾਤੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਹਮਾਰੀ ਔਰਤੇ ਵੀ ਆਤੀ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ ਹਮਾਰੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਆਤੇ, ਰੋਤੇ ਹੈ ਭਈਆ, ਗੌਰਮੈਂਟ ਕਿਆ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਖਾਣੇ ਕੋ ਦੇਤੇ ਹਮ, ਕਿਆ ਚੀਜ਼ ਖਾਣੇ ਕੋ ਨਹੀਂ ਦੇਤੇ, ਇਸ ਗੌਰਮੈਂਟ ਕਾ ਪੇਟ ਭਰ ਦਿਆ। ਸ਼ਾਸਤਰੀ ਜੀ ਨੇ ਇੱਕ ਹੀ ਬਾਤ ਕਹੀ ਥੀ, ਜੈ ਜਵਾਨ ਔਰ ਜੈ ਕਿਸਾਨ, ਹਮਾਰੇ ਭਾਈ, ਹਮਾਰੇ ਬੱਚੇ ਸਰਦ ਪਰ ਪੜੇ, ਮਤਲਬ ਯਾਰ ਰੋਡ ਪਰ ਪੜੇ, ਹਮਾਰੇ ਕੋ ਰੋਡ ਛੱਟਾ ਇਸ ਬਾਤ ਕਾ, ਕਿ ਗੌਰਮੈਂਟ ਸੋਚ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ, ਹਮਾਰੇ ਵੋਟ ਲੇਕਰ ਹਮਾਰਾ ਮਜ਼ਾਕ ਉਡਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ, ਆਪ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਜਹਾਂ ਪੇ ਕਿਸਾਨ ਹੈ, ਕਿਸਾਨੋਂ ਕਾ ਦਰਦ ਆ ਉਨਕੇ ਆਖੋਂ ਸੇ ਛਲਕ ਰਹਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਜੋ ਸਰਕਾਰ ਹੈ, ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਆਖੇ ਜੋ ਬੰਦ ਕਰ ਰੱਖੀ ਆ ਉਨਕਾ ਜੋ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਮੀਡੀਆ ਹੈ ਵੋ ਦਿਖਾਉਣਾ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਆ। ਅਬ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਮੀਡੀਆ ਨੇ ਜੋ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਵੋ ਤਾਂ ਕਰ ਹੀ ਦਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਅਬ ਜੋ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਕੇ ਪੇਜ ਆ ਵਹਾਂ ਪੇ ਵੀ ਲਾਖੋਂ ਕੀ ਤਾਦਾਦ ਮੇਂ, ਹਜ਼ਾਰੋਂ ਕੀ ਤਾਦਾਦ ਮੇਂ ਫੇਕ ਆਈਡੀਆਂ ਬਣਾ ਕੇ ਲਗਾਤਾਰ ਲੋਕੋਂ ਕੋ ਗੁੰਮਰਾਹ ਕੀਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਕਿਸਾਨ ਤੋਂ ਹੀ ਚਲੇ ਗਏ ਹੈ। ਨਹੀਂ, 2-3 ਲੱਖ ਆਦਮੀ ਤੂੰ ਯਹਾਂ ਹਰਿਆਣੇ ਕਾ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ ਹਾਂ, ਔਰ ਸਿਰਫ ਦਰਦ ਕੇ ਮਾਰੇ ਬੈਠੇ ਹੈ। ਅਰੇ ਹਮਾਰਾ ਬਾਜਰਾ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ ਕਹਾ ਕੁਛ ਖਰੀਦਿਆ ਕੁਛ, ਔਰ ਆਜ ਵੀ ਹਮਾਰੇ ਘਰ ਮੇਂ ਪੜੇ ਹੈ, ਗੇਹੂੰ ਵੀ ਹਮਾਰੇ ਘਰ ਮੇਂ ਪੜੇ ਹੈ, ਹਮਾਰੇ ਗੇਹੂੰ ਕਾ ਭਾਅ ਕਿਆ ਹੈ, ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਡੀਜ਼ਲ ਕਾ ਭਾਅ ਆਕਾਸ਼ ਮੇਂ, ਖਾਦ ਕਾ ਭਾਅ ਆਕਾਸ਼ ਮੇਂ, ਔਰ ਤੇਰਾ ਨਾਲ ਦਵਾਈਓ ਕਾ ਖਾਦ, ਦਵਾਈ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਮਹਿੰਗੀ, ਬਤਾਓ ਹਮਾਰੇ ਕੋ ਬਚਤਾ ਕਿਆ ਹੈ। ਸੋ ਇਤਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, ਆਪ ਬਤਾਈਏ ਸਰ ਕਿ ਅਬ ਜੋ ਪੈਟਰੋਲ ਆ, ਪੈਟਰੋਲ ਕੀ ਕੀਮਤ ਇਤਿਹਾਸ ਮੇਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ 100 ਕੋ ਛੂ ਗਈ ਹੈ,
और सिलेंडर लगभग 850 रुपये हो गया, मैंने कल ही अपने गांव में भराया है, उस पर सारी मीडिया ने आंखें बंद कर रखी है, लोग उसका जो विरोध कर रहे हैं उनको नहीं दिखाया जा रहा, किसान जो यहाँ पे रुल रहे हैं सड़कों पे रुल हैं, क्या हो रहा है? किसान जो पहले से जितने बैठे हैं यहाँ पहले से दुगने बैठे हैं, ये बिकाऊ मीडिया है, कॉर्पोरेट मीडिया है, वो दिखाते नहीं, उनको देख के हम खुश भी नहीं, वो यहाँ आ जाएं तो हम उनको देख भी नहीं सकते, सिर्फ ना किसान तो दुगने हैं पहले से, बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं। और लगातार खाप पंचायतें हो रही है हरियाणा में, आपको आपकी तर्ज पे हरियाणा को देख के पंजाब में भी खाप पंचायतें, अब पश्चिमी यूपी में भी हो रही है, इसका कितना इफेक्ट पड़ेगा सर? इसका ये लोगों को जागरूक कर रहे हैं भाई, जो ना आंदोलन में योगदान दो, हैं सब एकजुट होके, किसी एक का नहीं है ये सब कह रहे हैं, किसान ही है ये, मजदूर का भी, कौन सी मजदूर है, मजदूर भी तो किसान के ऊपर आधारित होगा, ये किसान तो जो है ना हर वर्ग की लड़ाई लड़ रहे हैं, एक आप अपनी नहीं। और अब किसान नेताओं ने बोल दिया है कि हम बंगाल भी जाएंगे, बंगाल में भी जो बीजेपी गवर्नमेंट है उसका विरोध करेंगे और पूरे भारत में इस आंदोलन को फैलाएंगे, इसमें इसको कैसे देखते हैं आप? नहीं जी, कहे कितना ही भी विरोध कर ले कि जनता बिल्कुल शीशे की तरफ पहचान लेती है सरकार कैसी है किस प्रकार है, लेकिन जहाँ पर इसका दबाव है बीजेपी का, दबाव में चाहे बेशक ना बोले कि हम वोट दूसरे पार्टी को देंगे, लेकिन अंत में रिजल्ट ही निकलेगा कि एक बार बीजेपी साफ हो जाएगी अगर ये नहीं करतूँ तो बीजेपी रही तो। और लगातार आपके प्रदेश में बीजेपी की सरकार है, उसके साथ एक एलजीपी की सरकार है जिन्होंने किसानों से वोट बटोरे और उसके बाद किसानों की सहारने लिए, उन पर क्या कहना चाहेंगे आप? बीजेपी जो इस देश का नाश करे ना जी, एक भी पार्टी ने नहीं करा, सबसे झूठे चोर निकम्मे जादूगर इस MP न्यारा हमने मनस नहीं फेटा। सबसे ज्यादा दर्द के किसान का जो है ना इस जेजेपी का है, जेजेपी का, इससे बड़ा धोखा तो बीजेपी से भी ज्यादा बड़ा धोखा दिया है तो किसानों के नाम पर, बीजेपी के खिलाफ वोट ली और फिर उन्हीं गोद में बैठे, तो अब उनकी गोद में जा बैठे हैं, मिला दिया कोई बात नहीं, अब तो जो है ना आ जाना चाहिए था, उनसे कान पर जू नहीं रहती, घर से नहीं निकलते, चंदा भी तो गंदा हुआ अपना। और नौजवान है, कोई फायदा नहीं, हमने चंदा ही नहीं है जो हमारे साथ है, किसान ने रोड पर पड़े आंसू नहीं पूंजे, किसान क्या कि हमने लोड़ क्या है उसका, इस्तीफा की हमने लोड़ भी नहीं है। और भाई साहब एक बताऊं, यू सारा काम न पेट के जावांगे, इतने जान देनी है, इतना उ रहे हैं मतलब के जब तक ये आंदोलन आपकी माने नहीं मांगते, अब साल हो जाओ तेरे मट्टी खाए, अब मट्टी भी खाकर जी सकते हैं, मोदी जी कहता है नहीं तो आओ खुले में रजाई में, वो यार रजाई में सो खुले एक चद्दर में सोएंगे तो भी नहीं डरते, तो अभी मच्छरों का मौसम आ जाएगा, मच्छर भी कुछ नहीं कहेंगे, मच्छर भी हमारे कुछ नहीं कहेंगे, मच्छर भी हमने बारिश में पूरा टेम का क्या नहीं, तो मच्छर के करेंगे, जनरेटर लावाए, पंखे लावाए, कूलर लावाए, टेम का टेम खेता में भी भाई साहब, हम खेता में भी तो पानी देवा भाई, मच्छर में देवा, नाग हमारे पर घूमते तो भी नहीं डरते हम, तो कीड़े काटे भी घूमते हमारे पैरों में, हम नहीं मरते, अरे बारिश में क्या, और ये मोदी जी है ना, ये आके देखो हमारे बराबर में तब बताएंगे हम, क्या हम रिश्तेदार नहीं, क्या हम जमीन बोते हैं, ताकत है हमारे अंदर, तब जाने हमारे पास जैसे हम सो रहे हैं ऐसे सो के दिखाए, मुश्किलों को सहन करने की शक्ति है हमारे पास, कितनी कितने ठंडे इसमें मौसम में भी पानी की बुछार मारे गई किसान पर, फिर भी आगे से नहीं हटा, फिर भी उसको सहन किया, कितना इन दिनों कितना पानी ठंडा हो जाता है। और लास्ट सवाल, जैसे आपको नखेड़ने के लिए बहुत कुछ हुआ, पहले तो इसको एक खास समुदाय का बोला गया, फिर बोल दिया एक स्टेट का, अब बोल दिया जा रहा है कि दो स्टेटों का आंदोलन है, और अलग अलग तरह तरह के, कभी आपको अर्बन नक्सली बोला जाता है, कभी खालिस्तानी बोला जाता है, तो आप उसमें उस पैंतरे में आप फंसे क्यों नहीं? हमारे एक बार फंसे कैसे, हमारे अंदर बेईमाना नहीं है, गवर्नमेंट के पेट में बेईमाना है, क्यों ये बात तो सोचो, हमारे पास लस्सी से लेकर दूध से लेकर घी से लेकर अनाज से लेकर दाल से लेकर सब्जी से लेकर सब कुछ हमारे पास है, हम भूखे भी दो तीन टाइम काट सकते हैं, चार टाइम काट सकते हैं, जब जाने हमारे मोदी जी या अमित शाह एक दो टाइम उका के देखो खाना, और हम हमारे को पैदल ले चलो, हम पैदल आज भी हमारे नेता यूं कहेंगे ना, अब चलो पैदल संसद को घेरेंगे तो हम घेरने के लिए भी तैयार हैं। और सुनो ये गोदी मीडिया क्या कहती है कि किसान तो गाजर पा खाओ हैं, दूध मारा, गाजर मारी, चीनी हम पैदा करा और घनश्याम खाओगा,
और गाजर पाक कौन खाओगा? दो दिन तमाकी खा के देखो, अरे जलेबी तो मौज में सारे, दो दिन तमाकी खा के देखो। और मैं लास्ट सवाल आपसे पूछता हूँ कि जैसे ये आंदोलन चल रहा था, पहले पंजाब से किसान आए, अब हरियाणा से बहुत ज्यादा किसान आए, क्या ये सप्लाई लगातार यहाँ पे जारी रहेगी? और जब तक ये आंदोलन चलेगा, जब तक ये ऐसे ही चलेगा, किसी चीज की कोई कमी नहीं होगी, ना पीछे ही ना आगे होगी। आड़ जाना है, जीत के जाना है। हर राशन की सप्लाई जो है कोई कमी नहीं है, खाना पिज्जा लेना जिसा ठीक है, वो तो घर पर भी खाए पिया, मूरा भी खावांगे। हाँ। तड़के दूध काट कर शीत बिलो कर तड़के नो कद आंदोलन में पहुंचाना गाल दो, मतलब इतने सख्त हो रहे हैं, हरकती एक नंबर का बांध लाएंगे। घर से हमारे और से कटी है, मक्खन ले जाओ, मक्खन हमारे को रोते है हम इस बात को सुनकर, हमारी औरतें जो बेचती है यहाँ, और वो माधर चौध वहाँ बैठी है हमारी गवर्नमेंट, उनकी जो कुर्सी भी ऐसी, हमारी कुर्सी भी टूटी पड़ी। बिल्कुल, सो ये किसानों का दर्द आप देख सकते हो कि लगातार। हाँ जी, कुछ बोलना है? हाँ जी, ये जो सोचें कि आवाज नवल कम होगा, कम नहीं होगा। इस वक्त थोड़े आई जमींदार में जो नहीं कृषि का गेहूं कटाई का काम आएगा, उस पर अपनी ट्रालियां बेचे ले जाएं, लेकिन हमें टेंट काट के ना अपनी संख्या ट्राली भी ले जाएंगे, पूरे रवांगे काम में, वो कर देंगे भाई, वो ट्रैक्टर चलवा के यूं कटवाऊंगी, हमारे ही रहेंगे। इस बात से जुड़ा सोचे संख्या कम होगी, एक सेकंड में ही एक फोन पर ही सारे इंडिया इकट्ठी हो जाएगी। तो आप देख सकते हो कि जो लगातार मीडिया द्वारा या कुछ फेक पे जो द्वारा जो डाला जा रहा है कि किसान कम हो रहे हैं, तो आप यहाँ पे हरियाणा के किसान देख सकते हो, हरियाणा के किसानों ने यहाँ पे पार्क लगा दिए हैं, खुद लस्सी लेकर, दूध लेके, मक्खन लेके यहाँ पे डेली पहुँचते हैं। पंजाब हरियाणा का और राजस्थान का किसान यहाँ पे टिकरी बॉर्डर पे लगातार बैठा हुआ है, और दूसरे बॉर्डरों पे चाहे सिंघू हो, चाहे गाजीपुर पलवल हो, चाहे शाहजहाँ पर हो, सो अलग अलग जगह पे जो दिल्ली को पांच तरफ से किसानों ने घेरा हुआ है। और ये एक्चुअल में जो ग्राउंड रिपोर्ट ये है, और जो आपका परोसा जा रहा है वो ऐसा है कि वो जो सरकार द्वारा प्रस्तावित होता है कि ये दिखाओ भाई, जहाँ जो बीजेपी चाहती है, जहाँ उनका जो आईटी सेल चाहता है वो दिखाता है। सो प्लीज़ आप किसानों के साथ सपोर्ट कीजिए, और किसान कहीं नहीं जाने वाले जब तक इनकी तीनों जो मांगे हैं, तीन कानून रद्द और एमएसपी की जो बेसिक मांग है, तो देख आपको बता दूँ मैं कि यहाँ पे जहाँ से हम खड़े हैं, जहाँ से इधर को 30 किलोमीटर जाते हैं तो यूपी है, और यूपी में जो चावल है जिसको पंजाबी में झोना बोला जाता है वो बिकता 1000 रुपये 500 रुपये कभी कभी उधार भी, और यदि इधर आ जाता है हरियाणा में पंजाब में, वहाँ पे बिकता है लगभग 1970 रुपये। तो आप देखो इस देश में जो मोदी जी बोलते हैं कि देश में एक जैसा होगा, अभी 30 किलोमीटर तो एक जैसा नहीं है, या वहाँ पे 1000 रुपये और यहाँ पे 2000 रुपये, इसीलिए तो हजारों ट्रक है जो पंजाब में पकड़े जाते हैं, क्योंकि यूपी से एक झोना ले जाके पंजाब और हरियाणा में बेचा जाता है। सो इसका जो एमएसपी होगी, मिनिमम सपोर्ट प्राइस होगा, तो उसका जो फायदा होगा केवल किसानों को नहीं होगा, किसानों के साथ जो शहरी हैं उनको बहुत ज़्यादा होगा, क्योंकि आपको तो ये नहीं पता लगता है कि आलू किस भाव मिलेगा, प्याज किस भाव मिलेगा, गोभी किस भाव मिलेगी, सेब किस भाव मिलेगा। कभी प्याज जब नासिक से उठाना होता है 2 रुपये, जब पंजाब से हरियाणा से प्याज उठाना होता तो सिर्फ 5 रुपये, 2 रुपये, 3 रुपये, कभी फेंकना भी पड़ता है। जब वही प्याज दिल्ली, बेंगलुरु, मुंबई में लोगों ने लेना होता तो 40 रुपये 50 रुपये। जब जे सारा कुछ देखो, अभी यहाँ पे आपने देखा होगा कि हमने नेट पैक भी डलवाए हुए थे, और लगातार नेट पैक डलवाने के बावजूद 10 दिन हमारा नेट बंद कर दिया, ठीक है, पैसा देकर भी हमें कुछ नहीं मिल रहा। यदि आपने इनको अनाज दे दिया, अंबानी अडानियों को, कारपोरेट को, तो ये इस महंगाई के जो भाव हैं आसमान को छुएंगे, और आप 2 वक्त की रोटी के लिए मोहताज हो जाएंगे, और आप 2 रोटी कोई अपना विकास समझने शुरू कर देंगे। सो आपने सोचना है कि आपने किसानों का साथ देना है, जहाँ अपने जो मीडिया दिखाता है, जो पेड मीडिया है, उनको देख के खुश होना है। अवारी सबकी आनी है, किसानों के साथ हुआ, किसान सड़क पे हैं। इससे पहले आप देखे GST हुआ, नोटबंदी हुई, लोग 500-500 रुपए के लिए लाइनों में मर गए, कोई बोलने वाला नहीं था। किसान आज पूरे देश की लड़ाई लड़ रहा है, और आप सोच के गैस का भाव 850 सिलेंडर पार हो गया, पेट्रोल 100 को पार हो गया, क्या इसलिए सरकार बनाई थी? सो आपको सोचना चाहिए, और लगातार बने रहिए गुरप्रीत कोटली फेसबुक पेज पे, गुरप्रीत कोटली यूट्यूब चैनल पे, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। किसान एकता जिंदाबाद, किसान एकता जिंदाबाद, पंजाब हरियाणा भाईचारा जिंदाबाद, किसान एकता जिंदाबाद। थैंक यू।